क्या तुम्हें पता है अगर तुम हंकर्ड, अदरक, हरी मिर्च, कैप्सिकम, बेल पेपर और कुछ मसालों को साथ में मिक्स करोगे और फिर इस मिक्सचर को फ्रिज में रखने के बाद ब्रेड के पैकेट के ऊपर ब्रेड का पीस रख के गीले हाथ से ब्रेड को प्रेस करने के बाद उस पर दही का मिक्सचर रख के उसे पैकेट के साथ में रोल करोगे और साइड से अच्छे से प्रेस करते हो उसे थोड़ा थोड़ा ट्विस्ट करोगे और फिर उस रैपर को हटा दोगे तो तुम देख पाओगे कि ब्रेड ने टॉफी का शेप ले लिया है। और फिर इस ब्रेड को तेज आंच पे तेल में फ्राई करोगे तो तुम घर पे ही दही के शोले बना पाओगे। रेसिपी कैप्शंस में डाल दी है, सेव कर लो, लाइक बटन पे शोले बरसा दो और फॉलो कर लो इंडियन बावर्ची को। धन्यवाद।